पहले तो क्या कर रही है, मेरे पे उड़ाया तूने। हे व्हाट्स अप गाइस, मैं हूं नमीन। तो गाइस हम पूरा दिन, मतलब जहां से हमने शुरू किया था, अंकिता जब आई थी उसके बाद हमने स्टार्ट किया था, बहुत ही अमेजिंग रोज डे का ब्लॉग शूट किया है, बहुत ही स्पेशल शूट किया है। डेफिनेटली वर्थ वॉचिंग है। आप लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप जाके देखो वो ब्लॉग को, क्योंकि इट विल मेक यू रियली हैप्पी एंड दिल से आप खुश हो जाओगे वो व्लॉग देख के। इससे पहले मैंने मम्मी को भी सरप्राइज किया, वो सारा व्लॉग में है। अभी मैं ऊपर आया हूँ, अंकिता को पूरे दिन मैंने कुछ भी गुलाब या रोज कुछ भी नहीं दिया, और उसको ऐसा लगता है कि मैं अब नहीं देने वाला हूँ, पर मैं नहीं दूँ, ऐसा हो नहीं सकता है। तो ये है उसके लिए रोजेस। पर गाइस, जैसा कि मैं हमेशा उस पर करता हूँ प्रैंक, उसका उसको करता हूँ सरप्राइज, पर आज थोड़ा उल्टा होने वाला है। आज मैं उसको करूँगा सरप्राइज विद दिस फ्लावर्स, एंड उसके बाद उस पर होने वाला है एक अमेजिंग सुपर वाला प्रैंक। वो आती है, उससे पहले हम पहले प्रैंक की तैयारी कर लेते हैं। तो गाइस मैं आपको बताता हूँ प्रैंक क्या है। ये है हमारे फ्लावर्स, जो कि बहुत ही ब्यूटीफुल है। ये है अंकिता का एक सरप्राइज, देखते हैं वो क्या रिएक्ट करती है। पर ये है हमारे पास एक स्नीजिंग पाउडर। यस गाइस, इसलिए मैंने अंकिता को पूरे दिन कोई भी रोज या गुलाब या कुछ भी नहीं दिया रोज डे पे, क्योंकि मेरे को ये प्रैंक पुल आउट करना था उसको सरप्राइज करने के बाद। तो गाइस हम करेंगे इसको अनपैक एंड इस पर स्प्रिंकल करेंगे। ये है स्नीजिंग पाउडर, इसका हम उखाड़ते हैं। बड़ा देसी पैकिंग में आता है बाय द वे। अगर आपको ये ट्राई करना है, किसी पे प्रैंक करना है, तो मैं इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। प्रोडक्ट की अमेजोन से लिया था मैंने। उप्स, ये तो अभी से उड़ रहा है, मेरे को स्नीजिंग ना शुरू हो जाए। तो गाइस बताता हूँ मैं क्या करने वाला हूँ। वेल एक्चुअली आई होप उसको कुछ अजीब ना लगे या उसका ध्यान ना लगे, या फिर उसको ग्लिटर जैसा लगना चाहिए, वॉटेवर, क्योंकि बहुत ज़्यादा इस पर लगा हुआ है। ट्राई भी नहीं करना। ये हमारा बुके रेडी है, एंड इसके अंदर फुल ऑन, मैं दूर रखता हूँ, स्नीजिंग पाउडर मैंने डाला हुआ है। अब मुझे कुछ भी करके वो आए, उसके बाद उसको कन्विंस करना है कि फॉर अ वीडियो क्लिप या वॉटेवर, तो इसको एक बार अच्छे से स्मेल कर। अब लेट्स सी, ज़्यादा टाइम नहीं है तो मैं रखूँगा एंड लेटर कम। ठीक है गाइस, तो आप लोग तब तक प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल, हिट द बेल आइकन, लाइक द वीडियो एंड कमेंट बिलो, एंड आल्सो गाइस ब्लॉग देखना मत भूलना। वापस से रिमाइंड करवा रहा हूँ, लेटर कम। तब तक मैं कैमरा भी रख देता हूँ एंड लेट्स सी हर रिएक्शंस। वैसे मुझे कैमरा रखने की ज़रूरत नहीं है ना, मैं सरप्राइज़ कर रहा हूँ तो वो आएगी तो मैं शूट कर सकता हूँ, बेस्ट है। तो लेटर कम, लॉट्स ऑफ लव। तो एक्चुअली बहुत टाइम लगा रही थी अंकिता ऊपर आने के लिए, नीचे ही बैठी हुई थी, मॉम के साथ बात कर रही हुई शायद। तो मैंने उसको फ़ोन करके बुलाया कि अंकिता ऊपर आ, अर्जेंट काम है। ये नीचे से ऊपर आने में इतना टाइम कौन लगाता है? शिट, मुझे इसका डाउट है। आ गई। क्या हुआ? अंधी है क्या? मोबाइल से निकल कभी बाहर। हैप्पी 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 रोज डे। बस इतने? वो यार तो मुझे नहीं देगा। देखा, आंखों में पानी, ओए होए। सच्ची मुझे ऐसा तक तो मुझे नहीं देगा। खुश है? अच्छा मैं पोज दे रही हूँ, मेरे फोटो अपलोड करने के लिए चाहिए होगी, नहीं इसलिए फोटो लूं? अभी मैं वीडियो ब्लॉगिंग चालू है मेरा। वीडियो में ही ले लेना, फिर उसमें से हाँ, फोटो ठीक है। निकालेंगे। बहुत ब्यूटीफुल है। ये क्या है? वो पता है, वो आता है पाउडर, परफ्यूम पाउडर आता है जो, हाँ, वो अच्छी स्मेल आती है हाँ हमेशा। उसके लिए। तो एक काम करना अंकिता, मैं एक शॉट ले रहा हूँ। अरे ये नहीं, फोटो में तो खींच के देता हूँ अच्छे से। Okay. पहले ब्लॉग खत्म कर लेंगे। ओके, थैंक यू बेबी, हैप्पी रोज डे। अच्छा रिएक्शन तो ठीक है, मुझे एक शॉट चाहिए। नॉर्मल में ले रहा हूँ, बाद में स्लो कर दूंगा। रोजेस को एकदम प्रॉपर सूंघ रही हो ना, वैसा एक शॉट चाहिए कि तू हैप्पी है, तो मैं उसको मोन्टाज सीक्वेंस में डाल दूंगा। ठीक है, चल। हाँ, अरे नहीं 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 नहीं, वैसे नहीं, मैं क्लोजअप शॉट मारता हूँ, थोड़ा रुक जा। परफ्यूम ज़्यादा कहाँ पर है? क्या हुआ? शायद इसका पंखुड़ी लग गई मुझे। पंखुड़ी जो भी हो। एनीवेज, लो एंगल ले रहा हूँ एकदम, जिसमें फ्लावर्स भी दिखेंगे, तू भी देखेगी। एकदम रोज के पास जाके प्रॉपर ऐसे स्मेल करना, ठीक है? कि रोज बहुत ब्यूटीफुल लग रहा है बीच में अकेला। देखो गाइस, ये रोज, ये बबूती जैसा लग रहा है। बबूती राख होती है ना, वो राख इसको बता लिया वैसा ना। पर ये तो कब लेकर आया आपने? तो
साथ में थे। ये मैंने घर पे ऑर्डर किया, जैसे मम्मी का नहीं मंगवाया था मैंने वैसे ही। बोलना गो। एक सेकंड रुक, रिकॉर्ड आने दे। क्या कर रही है? ये गया ना तब से कुछ कुछ हो रहा है। क्या गया? ये इसका पंखुड़ी मेरे नाक में घुसी तो अंदर चली गई। पता कुछ तो गुड़गुड़ी हो रही है। ठीक है, रोज अच्छे से स्मेल करना, ठीक है? रेडी, रिकॉर्ड चालू है। इसका परफ्यूम तेरे नाक में लग गया है। अच्छे से सुन कर ना, अच्छा शॉट नहीं आया अभी भी। क्या कर रही है? कुछ अजीब सा हो रहा है ये परफ्यूम से, मुझे शायद एलर्जी हो रही है। एक शॉट दे देना सिर्फ क्या नहीं होगा तो रहने दे फिर। चल दे दे। नहीं नहीं, अगर कुछ प्रॉब्लम हो रहा तो रहने दे, फिर मत कर, हैं? कर लेती हूँ। ठीक है, अच्छे से एक बार में कर ले तो फिर तेरे को बार बार ना करना पड़े, ठीक है? अच्छे से बीबी, मूड अच्छा रख, उन्हें ब्लॉग खराब लगेगा ना। क्या कर रही है? पर ना हो रहा तो रहने दे, मैं अभी बोल रहा हूँ देखो। मस्त शॉट आया। अरे यार एंड में मुंह क्यों खराब कर दिया? दीदी एक सेकंड, मुझे नाक में कुछ हो रहा है। रिकॉर्डिंग बंद कर दूं? मुझे झुंझुनी हो रही नाक में। रिकॉर्डिंग बंद कर दूं कि चालू रखूं? बंद कर। बंद करूं? तो पानी से दूर। क्या हुआ? बहुत झुंझुनी हो रही है मुझे। झुनझुनी क्या होता है? झुंझुनी झुंझुनी होता है, मतलब झुंझुन झुंझुन होता है नाक में। झुन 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 झुनझुनाहट। क्या कर रही है यार? शायद अच्छा लगेगा। खुजल क्यों रही है इतना ज्यादा नाक में? मुझे नाक में बहुत ज्यादा झुंझुन हो रहा है। तो एलर्जी हो गई पक्का। भैया लग जाएगा दीवार में, पागल वागल है क्या? क्या गाइस, तो क्या कर रही है? मेरे पे उड़ाया तूने। सॉरी, मुझे बहुत ज्यादा झुंझुनी हो रही है। गाइस मुझे लगता है या फिर इसके परफ्यूम से या फिर रोजेस से, पता नहीं किससे। एलर्जी नहीं है तो इसके परफ्यूम से पक्का देखो एलर्जी है ना? इसे नाक लाल लग दिखा दो, एक नाक दिखा दो। ये टेबल लग जाएगा, ऐसा मत कर अंकिता। नाक दिखा। अंकिता टेबल लग जाएगा तो खुले में रहे, पागल हो गई ये थैली लगी हुई तेरे मुंह पे। मेरे नाक में बहुत जल रहा है मुझे। जल रहा है? बहुत जल रहा है, कुछ अजीब सा हो रहा है। झुनझुन झुनझुन क्या होता है पहले तो ये बता। बंद कर इसको, मुझे झुनझुन हो रहा है नाक तो इसलिए ब्लॉग कर रहा हूँ कि देखो हुआ क्या है, उसको ब्लॉग ना करूँ, रख दूं। जहाँ से भी क्या उसको बोल के इसको नाक में झुनझुन हो रहा है, बंद करे। अरे मैं इतनी रात को उसको कैसे फोन करूँगी ना? तो इसका कुछ इलाज दिखा। एंटी एलर्जन ले ले, है तेरे पास टैबलेट? अंकिता क्या हो रहा है तेरे को? क्या कर रही है? रख देना, मोबाइल रख देता हूँ। अंकिता क्या हुआ है? अरे मुझे बहुत नाक में कुछ हो रहा है। हंसी आ रही है तेरे पे यार, कितना चीख रही है तू। अंकिता टेबल लग जाएगा, तू इस साइड का चीख। कैमरा हटा। कैमरा बंद है। एक्चुअली चालू है। दिखा। दिखा तेरे को। अंकिता लग जाएगा, समझ में नहीं आ रहा तेरे को? चीखने के लिए मना नहीं कर रहा, वरना खड़ी होके एक साइड पे चीख, जहाँ पे खुली जगह हो। क्या तू इतना खतरनाक चीख रही है और मैं ब्लॉग ना करूं, वो भी रोजेस की वजह से? मुझे रोज से एलर्जी नहीं है। अरे तो उसके परफ्यूम से होगी ना। एक्चुअली मैंने ये परफ्यूम लाया था कहीं से, अमेजोन से मंगाया था, और मैंने ही डाला इसके ऊपर। क्यों डाला तूने? क्योंकि अच्छा लगा मुझे। ये ब्रांड के बारे में सुना है तूने कभी? बोलना, सुना है क्या कभी अंकिता इसके ऊपर? इनफैक्ट जो तेरे मुंह पे एक बार थैली आ गई थी ना, वो उसी की थी, तूने और सूंघ लिया है इसको। इसकी हालत देखो कैसी जल्दी। बात कर। अंकिता लग जाएगा लकड़ा, ये देखो कहाँ पे कर रही है ये।
भाई इधर हटा इधर यार। इधर इधर देख रहे, इधर देख रहे बंद करेगा तू बंद? ना। हैप्पी रोज डे, आई हेट यू, तुझे हद भी हैप्पी ना रोज करो। डे। टेबल है उधर, लग जाएगा, मत कर मत कर मत कर, टेबल है लग जाएगा। टेबल की तरफ मत घूमना पर बस, ठीक है ऐसे कर। 3D में ना ठीक। हटा यार, ये बंद कर, मुझे गुस्सा आ रहा है, मुझे नहीं देख रहा है। टेबल की तरफ नहीं। अरे प्लीज हटो, मुझे नहीं है मूड ये सब करने का, बता चल रही है तेरे को, मुझे नाक में झुनझुन हो रहा है, समझ नहीं रहा है तू। I नाक hate you. नाक को पानी से धो दे, ठीक हो जाएगा शायद, शायद। हाय गाइस, एक बार तेरी नाक दिखाना लोगों को, एक बार नाक दिखाना। ये फटी हुई लग रही है मुझे। फट गई नाक। इतना गंदा होता है कसम से अंकिता। एक दिन तेरे साथ होगा और तब तेरे को पता चलेगा। हम लोग स्नीजिंग पाउडर कंपटीशन करना चाहिए, चैलेंज करना चाहिए, है ना, है ना। मुझे नाक में एक्सट्रीम वाला झुनझुन हो रहा है। झुनझुन क्या होता है यार, मुझे अब तक ऐसा समझ। झुनझुन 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 है वो झुनझुन। उसके अलावा क्या हो रहा है? ठीक आ रही, वो तो दिख रहा है। और क्या हो रहा है? अरे, नाक में से पानी सा निकल रहा है मुंह में से, हाँ नाक में से, और नाक में जलन हो रहा है, Anyways guys, इसका थोड़ा और इलाज, तंबाकू जैसा फील हो रहा है, तंबाकू जैसा। अजीब सा गंदा सा यहाँ गले तक फील हो रहा है। डोंट वरी, मैं तेरे को सारे रोजेस धो के दे दूंगा, ठीक है। मेरे को नहीं चाहिए तेरा रख, तेरे पास उसका गुलाब बना है यार, गुलाब? गुलाब का गुलकंद। गुलकंद बना के खा ले। Anyways guys, ये था स्नीजिंग पाउडर प्रैंक ऑन अंकिता ऑन रोज डे वीक, मतलब है लेकर आओगी और वैलेंटाइन week में ही लेकर आओगी, याद रखना। वैलेंटाइन वीक का पहला प्रैंक। गाइस प्लीज सब्सक्राइब द चैनल, बोलिए लाइक द वीडियो, एंड आई हेट यू, कमेंट कर दो। गाइस इंस्टाग्राम को फॉलो कर लेना, बाकी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, एंड ऑल्सो गाइस आप जाके लाइव स्ट्रीम देखो। यस गाइस, क्योंकि मैं रेगुलरली लाइव आता हूँ, अंकिता जब तक यहाँ पर तब अंकिता भी लाइव आएगी मेरे साथ हर रोज। एंड ऑल्सो गाइस आज का व्लॉग देखना मत भूलना, बहुत ही अमेजिंग व्लॉग बनाया, बहुत ही स्पेशल व्लॉग बनाया। रुक जा, बहुत ही ज़्यादा स्पेशल व्लॉग बनाया है रोज डे के ऊपर। हमने बाहर जाके बहुत ही अमेजिंग चीज़ की है जो आपका दिल खुश कर देगी, ये मेरी गारंटी है। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके वो व्लॉग को देखो एंड एंजॉय द व्लॉग। लॉट्स ऑफ लव, बाय, टेक केयर। एंड मैं इसका थोड़ा संभाल लेता हूँ, उन्हें बहुत गुस्सा हो जाएगी। अंकिता बाय बोल देना आप सबको, बोल लॉट्स ऑफ लव। इरेन आई हेट यू, जा यार। पहले बोल लॉट्स ऑफ लव। लॉट्स ऑफ लव, बाय। चलो गाइस बाय।